रेलवेज के बारे में 5 ऐसी बातें जो शायद ही आपने सुनी होगी। नंबर 1, गोथा टनल दुनिया की सबसे लंबी सुरंग है जो कि 57 किलोमीटर लंबी है और ये स्विट्जरलैंड से इटली तक जाती है और इसे बनाने में 17 साल का समय लगा। नंबर 2, नागपुर का डायमंड रेलवे क्रॉसिंग बिंदु जो कि भारत को उत्तर से दक्षिण और पूर्व से पश्चिम का विभाजन करता है। इस पॉइंट को 0 पॉइंट कहा जाता है। नंबर 3, भारत में सबसे अधिक प्लेटफॉर्म वाला स्टेशन हावड़ा रेलवे स्टेशन है। इस स्टेशन पर कुल 25 प्लेटफॉर्म है जो कि पश्चिम बंगाल में मौजूद है। नंबर 4, दोस्तों भारत के पास ही दुनिया की पहली हॉस्पिटल ट्रेन है जिसका नाम लाइफलाइन एक्सप्रेस है। नंबर 5, जापान में ट्रेन 350 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है। मजेदार बात यह है कि जब ये ट्रेन चलती है तो इसकी गति इतनी तेज होती है कि ट्रेन की खिड़की पर एक सिक्का रख दिया जाए तो नीचे नहीं गिरेगा।